हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। मेरा नाम सुखविंदर है एंड मैं आज आप लोगों को एम्ब्रेन का पावर बैंक फर्स्ट ऑफ ऑल चालू करता हूँ एम्ब्रेन के इस पावर बैंक से जो मैंने रिसेंटली परचेज किया है। ये मुझे ऑफर में मिला था। ऐसे इसका प्राइस 699 शो करता है ऑनलाइन अगर आप सर्च करोगे तो, और इस पे MRP मेंशन्ड है कुछ 1400 रुपीज़। आप देख सकते हो यहाँ से। हालांकि MRP बहुत ज़्यादा मेंशन की रहती है, इतनी होती नहीं है। तो ये ऐसे 699 का नॉर्मली अवेलेबल है, लेकिन ऑफर में ये 499 में मिला। ये फ्रेंड्स मैंने इसलिए लिया क्योंकि इस पे 2.4 एम्पियर की आउटपुट चार्जिंग सपोर्टेड है। तो ये मेंशन था कि ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो आई डोंट नो, लेट्स सी, देखते हैं कि फास्ट चार्जिंग सपोर्ट ये करता है कि नहीं। तो फ्रेंड्स ये सब मैं आप लोगों को शो करूंगा। जैसे आप देख सकते हो इस पे ऊपर लिखा हुआ है, इसका मॉडल है पावर कैप्सूल एम्ब्रेन का 10,000 मिली एम्पियर का है। लेकिन फ्रेंड्स ये हमेशा ध्यान रखिएगा, पावर बैंक्स में जितना भी इसमें रेटेड लिखा रहता है उतना कभी होता नहीं, उससे थोड़ा कम ही होता है, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर ये 10,000 मिली एम्पियर लिखा हुआ है तो ये आपको आउटपुट में 6600 मिली एम्पियर से 7000 मिली एम्पियर मैक्स देगा, क्योंकि उसको जो कन्वर्शन करना होता है ना, इसको 10,000 मिली एम्पियर को जब कन्वर्ट करता है आउटपुट में तो ये कम हो जाता है, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि आपके फ़ोन की बैटरी 4000 मिली एम्पियर की है एंड आप अगर एक एस्टिमेट लगा के चलते हो कि ठीक है अगर मैं ये लेता हूँ तो मुझे एटलीस्ट 2 बार फ़ोन फुल चार्ज करने मिलेगा, तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो बाकी इस पे आप देख सकते हो, इस पे मेंशन है एम्ब्रेन के बारे, इस पे क्या है क्या नहीं। आउटपुट 2.4 एम्पियर्स, ड्यूअल USB पोर्ट, ठीक है। टेक्निकल स्पेक्स में देखिए सब लिथियम पॉलीमर सेल टाइप है इसका, ड्यूअल पोर्ट है। चार्जिंग टाइम 5 से 7 घंटे लगते हैं इसको, और 180 डेज वारंटी लिखी हुई है, ठीक है। इस पे एक चीज़ ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, पे लिखा हुआ चार्ज 100% बिफोर यूज़। तो मैं तो खाली आपको एक टेस्टिंग दिखा रहा हूँ, तो इसलिए मैं इसे तो ज़्यादा देर यूज़ नहीं कर रहा हूँ। तो मैं आपको खाली एक ओवरव्यू दूंगा राइट नाउ, और इन फ्यूचर वीडियोस या फिर लेट्स सी इसका मैं बता पाऊंगा एग्जैक्टली कि कितने देरी मीन्स आउटपुट देता है, ठीक है। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो इसका यहाँ एक और यहाँ एक, तो फ्रेंड्स इसके अंदर ऐसे ये बाहर आता है एक बॉक्स, और अंदर शायद एक लीफलेट है। हाँ, 2 लीफलेट्स हैं। एक है इसकी सीरीज के बारे में, पावर बैंक्स के क्या क्या है इस पर। ये बुकलेट टाइप का है जिसमें आपको एम्ब्रेन के अलग अलग प्रोडक्ट्स इन्होंने बताए हैं कि इनके पास क्या क्या प्रोडक्ट्स अवेलेबल है, देखिए, ठीक है। तो इसे हम करते हैं साइड, वापस इसी में डालते हैं। एंड ये है यूज़र मैनुअल। इसमें यूज़र मैनुअल की क्या ज़रूरत है, लोगों को पता ही होता है, फिर भी इन्होंने बनाया पता नहीं जिनके लिए। और ये एज अ वारंटी कार्ड भी काम आता है, देखिए वारंटी कार्ड, ठीक है। इसे भी वापस डालते हैं, ज़रूरत नहीं है। अब हमें इसके अंदर मिलता है हमारा पावर बैंक और USB केबल मिलेगा, चार्जिंग केबल। ये काफ़ी अच्छे से लॉक के अंदर, ओके। तो ये है, हाँ ये एक चीज़ अच्छी है कि इस पे जो केबल मिला है ये माइक्रो USB केबल है, नहीं ये फ्लैट केबल है। आप देख सकते होंगे ये फ्लैट केबल है, तो एक चीज़ अच्छी है। नॉर्मल USB केबल आप यूज़ कर सकते हैं कि नहीं, ठीक है। तो इसे हम करते हैं साइड। ये रहा हमारा पावर बैंक, और काफ़ी पोर्टेबल सा है, छोटा सा है, अच्छा है। आप देख सकते हो डिज़ाइन कुछ ऐसा बनाया है कि ऊपर थोड़ी रफ फिनिश है, आप देख सकते हो क्या, नीचे स्मूथ है, पीछे भी नॉर्मल सा है। यहाँ पर आपको एक बटन मिलता है, शायद ये लैम्प का बटन होगा, आई डोंट नो। इस पर लैम्प, LED लैम्प इस पर तो दिख नहीं रहा मुझे। तो ये बटन, हाँ अच्छा, पावर देखने के लिए कितना बैकअप है इसका, कितना इस पर अवेलेबल इसकी चार्जिंग, वो आप देख सकते हो।
4 एलईडीज समझ में आ रही है यहाँ से। 4 एलईडीज हैं, 3 तो ये फुल ग्लो कर रही है, एक हल्की सी ग्लो कर रही है। और इस पर भी मेंशनड है कितने मिली एम्पियर का है, 10,000 मिली एम्पियर इस पर मेंशनड है। यहाँ से आपको पोर्ट्स दिखेंगे, इस पर क्या क्या पोर्ट्स हैं। पहला आपका यूएसबी, दूसरा यूएसबी, बीच में चार्जिंग के लिए माइक्रो यूएसबी। एंड इस पर मेंशन नहीं है किसी भी पोर्ट पे कि कितने एम्पियर आउटपुट है। तो मैं समझ सकता हूँ कि इसका मतलब ये होगा कि इसके दोनों ही पोर्ट्स 2.4 एम्पियर सपोर्ट करते होंगे, लेकिन वो एक साथ अगर आप 2 डिवाइसेस लगाते हो तो आउटपुट कितना आएगा ये बोलना मुश्किल है। तो ये तो हमें अलग से टेस्ट करना पड़ेगा, तभी समझ में आएगा। तो आप देख सकते हो आउटपुट 5 वोल्ट 2.4 एम्पियर, ठीक है। तो बाकी ये सील वगैरह है। तो चलिए फ्रेंड्स चेक करते हैं कि ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है कि नहीं। तो उसके लिए मैं अपना नॉर्मल केबल लेके आया हूँ, क्योंकि मेरा फ़ोन टाइप सी सपोर्ट करता है एंड इसके साथ टाइप सी तो मिला नहीं है। तो हम लोग ट्राई करते हैं कि ये इसके हिसाब से जो इन्होंने मेंशन किया है कि ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, वो करता है कि नहीं। लेट्स सी, मैं इसे कनेक्ट करता हूँ अपने फ़ोन के साथ। तो आप देख सकते हो चार्ज तो हो रहा है, लेकिन जो क्विक चार्ज वाला टॉगल है वो ऑन नहीं हुआ। तो जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है कि ये क्विक चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता है। तो आप देख सकते होंगे। चलिए दूसरे पोर्ट पर ट्राई करते हैं। तो मैं दूसरे पोर्ट पे लगा दिया अब। तो ये अभी भी नॉर्मल चार्ज ही कर रहा है। तो ये फास्ट चार्जिंग तो एनी हाउ सपोर्ट नहीं करता है, क्विक चार्जिंग, ठीक है। क्विक चार्जिंग सपोर्ट नहीं है। अब आगे देख लेते हैं, तो देखते हैं कितना शो करता है। तो एज ऑफ नाउ ये 1310 मिली एम्पियर तक गया है। लेट्स से कितना तक जाता है ये। तो इसमें रखता हूँ ऐसे थोड़ी देर के लिए। कंपनी ने मेंशन किया कि ये 2.4 एम्पियर्स तक आउटपुट देता है, लेकिन अभी तक तो मुझे 1.3 ही नज़र आया है। चलिए 1.4 गया, देखते हैं कब तक कहाँ तक जाता है ये। तो अभी तक ये 1440 मिली एम्पियर तक आउटपुट दिया है फ़ोन को। मैं फिर से पोर्ट चेंज कर लेते हैं, एक आइडिया हो जाएगा कि दूसरे पोर्ट में भी आउटपुट कितना देता है। तो ये मेरे हिसाब से मैक्स 1500 मिली एम्पियर तक जाता होगा नॉर्मली, क्योंकि उससे ज़्यादा मुझे अभी तक शो नहीं हुआ है। तो ये थोड़ा सा बढ़ रहा है, अभी देखते हैं कहाँ तक जाता है। 1440 ना, 1440 तो मैक्स तभी भी गया था दूसरे पोर्ट से। तो फ्रेंड्स, अगर आप क्विक चार्जिंग सॉल्यूशन ढूंढ रहे हो इन अ पावर बैंक, तो ये वो नहीं है। ये माइट भी मेंशन है 2.4 एम्पियर्स, वो किसी कंडीशन में होता होगा जबकि फ़ोन की बैटरी बहुत ही कम होती होगी। मेरा फ़ोन शायद अभी 60% पे है, तो माइट भी इसका रीज़न भी ये हो सकता है कि ये ज़्यादा इनपुट मांग नहीं रहा है। आप देख सकते हो 60% मेरे फ़ोन की बैटरी।
तो फ्रेंड्स, ये था एम्ब्रेन का 10,000 मिली एम्पियर का पावर बैंक, जो कि रिसेंटली मैंने परचेज़ किया था। जिन्होंने पावर बैंक लेना हो और उन्हें क्विक चार्जिंग से उतना मतलब ना हो, नॉर्मल चार्जिंग और मैक्स टू मैक्स 1.4 एम्पियर की चार्जिंग पे ही काम चल सकता है जिनका, उनके लिए ये ठीक है, सही सॉल्यूशन है। तो ये तो फ्रेंड्स मेरा पावर बैंक का